Hello everyone, in this video we are going to cover some MCQs from romantic period. Romantic period se hum kuch MCQs karne wale hain. When were the lyrical ballads published? Lyrical ballads kab published hua? 97, 1798 or 1800? So your answer is 1798 B. The lyrical ballads opens with Kubla Khan, Ode to Duty, Rhyme of Ancient Marina or Immortality Ode. Your right answer is Rhyme of Ancient Marina. Lyrical ballads closes with Lyrical ballad kis poem ke saath close hoti hai? Kubla Khan, Immortality Ode, Christabel or Lines Written Above Tintern Abbey. Your answer is Lines Written Above the Tintern Abbey. इस poem के साथ ये work close होता है. Who was the third person with Coleridge and Wordsworth at Quantico Hills when lyrical ballads were composed? Quantico Hills में lyrical ballads के साथ कौन था? Robert Southey, Walter Scott, Dorothy Wordsworth or Mary Lamb. Your right answer is Dorothy Wordsworth, जो Quantico Hills में उनके साथ में थी. William Wordsworth was born in, William Wordsworth किस year में उनका जन्म हुआ था? 70, 71, 68 और 69. Right answer is 70, 70. Who of the following is known for the Hellenic spirit? Hellenic spirit ke liye kaun jana jata hai? Lord Byron, R.B. Shelley, P.B. Shelley. Actually, it is P.B. Shelley, not R.B. Shelley. Southey, John Keats. So, right answer is John Keats. Who wrote ye line kisne likhi? Our sweetest songs are those that tell our saddest thoughts. P.B. Shelley, Robert Southey, Cardinal Newman or S.T. Coleridge. So, P.B. Shelley is the answer. How do we classify Shelley's Promises Unbound? Jo Promises Unbound hai Shelley ka, usko hum kya maan sakte hain? Epic maan sakte hain? Legendary story maan sakte hain? Mythological story maan sakte hain? Ya lyrical drama maan sakte hain? Aapke paas options hain ya? You can see. So, Promises Unbound was a lyrical drama. A lyrical drama. Who wrote this? He prayed well, who loved well, both men and bird and beast. ये किसने लिखा था? William Wordsworth ने, S.T. Coleridge ने, Leigh Hunt ने या Cardinal Newman ने? So your right answer is S.T. Coleridge. Name the journal to which Southey contributed regularly. Kis journal mein Southey ne contribute kiya tha? Regularly contribute karte the? Quarterly Review mein, Blackwood Magazine mein, Edinburgh Review ya Westminster Review mein? So your right answer is A, Quarterly Review. Sir Walter Scott collected Scottish ballads and published them along with his own The Lay of the Last Minstrel, Marian, Minstrel of Scottish Border or Lord of Isles.
जो स्कॉटिश बैलेट था आपका, वो उसमें जो पब्लिश हुए थे वो किसके साथ में हुआ था? सो योर राइट आंसर इज मिनिस्ट्री ऑफ स्कॉटिश बॉर्डर. हाउ ओल्ड वॉज बायरन वैन ही पब्लिश्ड आवर्स ऑफ इडलनेस, अ कलेक्शन ऑफ पोएम्स इन हेरोइक कपलेट. जो उस टाइम पे लॉर्ड बायरन जो थे वो कितने साल के थे जब उन्होंने अपनी आवर्स ऑफ इडलनेस पब्लिश की थी? 19, 29, 18 और 30. सो राइट आंसर इज 19. व्हेन आवर्स ऑफ इडलनेस वाज क्रिटिसाइज्ड बाय एडिनबर्ग रिव्यू, एडिनबर्ग रिव्यू ने आवर्स ऑफ इडलनेस क्रिटिसाइज किया था, लॉर्ड बायरन रिटेलिएटेड बाय राइटिंग अ सटायरिक पोएम. तो लॉर्ड बायरन ने भी एक सटायरिक पीस ऑफ राइटिंग लिखी थी, तो वो कौन सी थी? विजन ऑफ जजमेंट, मेजेपा, दी ग्योर और इंग्लिश बार्ड्स एंड स्कॉटिश रिव्यूअर. तो आपका जो आंसर था, आप इस तरह से इनको इंटरकनेक्ट भी कर सकते हैं कि एडिनबर्ग रिव्यू ने कौन सी पोएम, इस तरह से आप इस फैक्ट को भी याद रख सकते हैं कि एडिनबर्ग रिव्यू ने किस पर अटैक किया था और लॉर्ड बायरन ने रिटेलिएट कौन सा सटायर लिखकर किया था. सो हियर इज द आंसर. समटाइम्स पेन टेक्स टाइम टू मार्क थिंग्स. सो इंग्लिश बार्ड्स एंड स्कॉटिश रिव्यूअर इज द आंसर. सो कैंटोस गुड बायरन कंप्लीट ऑफ चाइल्ड हेरोल्ड्स पिलग्रिमेज ड्यूरिंग द 2 ईयर्स टूर ऑफ कॉन्टिनेंट. जो टूर ऑफ कॉन्टिनेंट था उसमें कितने उन्होंने, लॉर्ड बायरन ने कितने कैंटोस कंप्लीट किए थे, टोटल कितने कैंटोस उन्होंने उस टाइम पे किए थे और कितने कैंटोस हैं? उन्होंने इसमें जो चाइल्ड हेरोल्ड पिलग्रिमेज थे इसमें पूरे 4 कैंटोस उन्होंने लिखे थे, जबकि कॉन्टिनेंट टूर के टाइम में उन्होंने सिर्फ फर्स्ट 2 उन्होंने कंप्लीट किए थे. सो ऑल 4 वर देयर इन चाइल्ड हेरोल्ड पिलग्रिमेज. याद रखिए कि 4 उसमें कैंटोस थे लेकिन आंसर आपका फर्स्ट 2 है, क्योंकि टूर ऑफ कॉन्टिनेंट में उन्होंने इसको 2 को कंप्लीट किया था. द फर्स्ट 2 कैंटोज ऑफ चाइल्ड हेरोल्ड्स टेक अ रीडर टू, कहाँ कहाँ जो पहले 2 कैंटोज हैं वो लेके जाते हैं? स्पेन, पुर्तगाल, ग्रीस, अल्बेनिया, ऑल ऑल ऑफ द अबव. सो आंसर इज ऑल ऑफ द अबव. व्हाट इज द टोन ऑफ एंडिंग ऑफ द सेकेंड कैंटो ऑफ चाइल्ड हेरोल्ड? जो चाइल्ड हेरोल्ड का जो सेकेंड कैंटो है उसमें जो टोन है वो कौन सी है? जॉयस है, मेलेंकली है, सेल्फ पिटिंग है या ऑप्टिमिस्टिक है? सो योर आंसर इज हियर. एक्चुअली देयर इज कंफ्यूजन, सो यू कैन राइट डाउन बाई योर सेल्फ द आंसर. यू कैन, इफ यू नो द आंसर, ओके, बिकॉज यू कैन राइट डाउन इन कमेंट बॉक्स इफ यू नो द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. आई जस्ट फॉरगॉट इट. वी विल टेक द नेक्स्ट क्वेश्चन व्हाट आई रिमेम्बर. बिकॉज इट विल बी मिसगाइडिंग इफ आई जस्ट गेस द आंसर. सो यू कैन फाइंड आउट, दिस इज होमवर्क फॉर यू. 120. इन विच कैंटो डज द डिस्क्रिप्शन ऑफ द बैटल ऑफ वाटरलू अपीयर? जो बैटल ऑफ वाटरलू है वो किस वर्क में दिखाई देता है आपको? कैंटो फर्स्ट इंडिपेंडेंट पोएम. सो योर आंसर इज कैंटो 3rd इज द आंसर. हु इज द हीरो ऑफ चाइल्ड हेरोल्ड? चाइल्ड हेरोल्ड का जो हीरो है वो कौन है? नेचर, एंड अननेम्ड ट्रैवलर, अ लीजेंडरी किंग और पोइट हिमसेल्फ. चाइल्ड हेरोल्ड का जो हीरो है वो कौन है? रीड द ऑप्शंस. सो योर आंसर इज द पोइट हिमसेल्फ. पोइट खुद ही उसका हीरो है चाइल्ड हेरोल्ड का. माइकल, द सॉलिटरी रीपर, टू हाईलैंड गर्ल,
ऑल दीज पोइम्स डिपिक्ट, जो माइकल पोइम है ये सारी पोइम्स हैं, इसमें क्या पोइट दिखाता है? पोइट्स जो एट द ब्यूटी ऑफ नेचर, सिंपल कॉमन फोक, पोइट्स और एट द स्पिरिचुअल प्रेजेंस, डीप सेंस ऑफ म्यूजिक। तो आप इसमें देख सकते हैं, क्योंकि ये रोमांटिक है इसलिए इसमें सिंपल कॉमन फोक आंसर होगा। व्हाट वाज वर्ड्सवर्थ प्रोफेस्ड एम इन द लिरिकल बैलेट, लिरिकल बैलेट्स में जो उनका एम है वो कौन सा रहा? पर्स पोएट्री ऑफ ऑल कंसीट, सिंप्लिसिटी ऑफ डिक्शन, मेक इट इंटेलिजिबल टू कॉमन पीपल, ऑल ऑफ द अबव। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये सारे आपके रोमांटिक्स पोएट्री के हम कह सकते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। सो आंसर विल बी ऑल ऑफ द अबव, और सिंप्लिसिटी ऑफ डिक्शन, कॉमन पीपल एंड कंसीट ऑल वर यूज्ड देयर, सो ऑल ऑफ विल बी द आंसर। क्वालिटी ऑफ रोमांटिक पीरियड और रोमांटिक पोएट्री। विच वर्क इंस्पायर्ड कॉलरिस कुबला खान, जो कुबला खान का कुबला खान है वो किस चीज़ से इंस्पायर्ड था? हॉलिंस्टेड क्रॉनिकल, प्लूटास लाइफ्स, ट्रेवल इन स्कॉटलैंड और परचेज पिलग्रिम्स। सो योर आंसर इज डी, परचेजेस पिलग्रिम। परचेजेस पिलग्रिम वर्क था जिसने कुबला खान लिखने के लिए कॉलरिज को मोटिवेट किया था। द नेम ऑफ द प्रिजनर ऑफ चिलियन वॉज, जो प्रिजनर ऑफ चिलियन था उसका नाम क्या था? बेपो, योनो, फ्रेंकोस डी बोनीवर्ड और पाशा, कौन इसमें से था? तो आपका जो राइट आंसर होगा वो है फ्रेंकोस डी बोनीवर्ड। द विजन ऑफ जजमेंट इज एन अटैक ऑन जेफरे द एडिटर, सटायर ऑन साउथी, सटायर ऑन यंग मैन ऑफ सेवाइल और सटायर ऑन सोसाइटी। जो विजन ऑफ जजमेंट था वो किस पर आपका अटैक था? तो आपका जो आंसर होगा वो है सटायर ऑन साउथी। डॉन जुआन हैज 5 कैंटोस, 15 कैंटोस, 16 कैंटोस और 20 कैंटोस। कितने कैंटोस थे डॉन जुआन के? सो योर राइट आंसर इज 16 कैंटोस। हु इज हैलिड इन डॉन जुआन, जो हैलाइड है या हैलिड है डॉन जुआन में कौन है? वाइफ ऑफ डॉन अल्फोंसो, डॉटर ऑफ एन ओल्ड पायरेट, प्रिंसेस ऑफ कॉन्स्टेंटिपोल या एक डचेस। सो योर राइट आंसर इज डॉटर ऑफ एन ओल्ड पायरेट। वेयर डू यू फाइंड दीज लाइन्स, ये लाइन आपको कहाँ पे देखने को मिलती है? मेन्स लव इज ऑफ मेन्स लाइफ, अ थिंग अपार्ट इज वुमेन्स होल एग्जिस्टेंस। डॉन जुआन में, बेपॉड में, बाइपॉड में या चाइल्ड हेरोल्ड में या लारार में? मेन्स लव इज ऑफ मेन्स लाइफ, अ थिंग अपार्ट इज वुमेन्स होल एग्जिस्टेंस। डॉन जुआन की ये लाइन है। Where do we meet these characters? Don Alfonso, Julia और Sultana, ये हमें ये characters कहाँ देखने को मिलते हैं? Lara में, Don Juan में, Child Harold में या Beppo में? तीनों character John Juan के हैं। When he wrote Queen Mab, Shelley was only, जब Queen Mab लिखा था शैली ने, वो कितने साल के थे? 19 साल के, 18 साल के, 21 साल के या 22 साल के? 19, 18, 21 या 22, कितने ईयर के थे वो? आंसर इज 18। Which of Shelley's poem has a story from Greek mythology? Greek mythology से related कौन सा जो शैली का work है वो है? Prometheus Unbound, Alastor, Queen Mab या Julian Medallo? तो ये जो story थी Greek mythology से related, ये भी आप याद रख सकते हैं। तो आपका जो right answer है वो है Prometheus Unbound।
प्रोमिसियस अनबाउंड में ग्रीक माइथोलॉजी से इंस्पायर्ड थी या उन्होंने इससे लिया था. सो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट वर्क प्रोमिसियस अनबाउंड. लॉट्स ऑफ क्वेश्चन आर आस्क्ड. विच पोएम वॉज इंस्पायर्ड बाय द ग्रीक प्रोक्लेमनेशन ऑफ इंडिपेंडेंस फॉलोड बाय ग्रीक रिवॉल्ट अगेंस्ट टर्किश रूल. तो इपिप्सिडियन, क्वीन मैप, हैलस और प्रोमिसियस. ग्रीक प्रोक्लेमनेशन ऑफ इंडिपेंडेंस फॉलोड बाय ग्रीक रिवॉल्ट अगेंस्ट टर्किश रूल. इसमें आपका आंसर है हैलस. तो ये पोएम है आपके हैलस, जो कि टर्किश रूल का रिवॉल्ट, ग्रीक रिवॉल्ट अगेंस्ट टर्किश रूल था. ये आप याद रख सकते हैं. हु इज़ अडोनिस इन द पोएम अडोनिस. अडोनिस में जो पोएम में जो अडोनिस है वो कौन है? लॉर्ड बायरन, जॉन कीट्स, शेली हिमसेल्फ या नन ऑफ अबव. इसमें जो अडोनिस है वो कौन है? फेमस पोएम है. तो इसमें अडोनिस है जॉन कीट्स. शैली ने लिखा था जॉन कीट्स के लिए ये वर्क, और क्योंकि ये पेस्टोरल था तो जो आप कह सकते हैं कि जो फ्रेंड है उससे मिलने के लिए आया था. वी मीट कैरेक्टर्स सच एज एशिया, हरकुलस, जुपिटर. ये हमें किस में मिलते हैं? एशिया, हरकुलस, जुपिटर, हैलस, प्रोमिसियस अनबाउंड, अडोनिस में या क्वीन मैप में. तीनों कैरेक्टर जो हैं वो हमें किस वर्क में मिलते हैं? आपका आंसर होगा प्रोमिसियस अनबाउंड. इन विच नॉवल स्कॉट प्रोजेक्ट्स स्कॉटलैंड अंडर रॉबर्ट ब्रूस किंग एंड नेशनल हीरो. जो कौन सी वो नॉवल है आपको बताना है. क्विंटन डरवार्ड, कैनल वर्थ, कार्शल डेंजरस और सेंट रोनन्स वॉल. तो आपको बताना है कि कौन सी नॉवल में स्कॉट की ये कौन सी नॉवल है. तो आपका राइट आंसर है कार्शल डेंजरस. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट रिटन बाय वॉल्टर स्कॉट. कौन सा वर्क वॉल्टर स्कॉट का नहीं है? ब्लैक ड्वार्फ, द लेजेंड मॉन्ट्रोस, द टैलिस्मैन और नन ऑफ द अबव. ये तीनों वर्क स्कॉट के नहीं हैं. तो आपका आंसर जो होगा वो डी होगा. आप देख सकते हैं क्योंकि ब्लैक ड्वार्फ, द लेजेंड मॉन्ट्रोस और टैलिस, मैंने तीनों के तीनों स्कॉट ने नहीं लिखे हैं. नन ऑफ द अबव आपका आंसर है. व्हाट इज़ द बैकग्राउंड ऑफ इवानो. इवानो जो वर्क है उसका जो बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड स्टोरी है वो कौन सी है? द फर्स्ट क्रूसेड ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल, कंटेम्प्रेरी लाइफ. इवानो का ये ऑप्शंस आपको बैकग्राउंड बताने हैं. कंटेम्प्रेरी लाइफ इन द स्कॉट स्पान ऑफ सेंट रोनन्स वॉल, एनिमिटी ऑफ सेक्शन एंड नॉर्मन, वेल्स अंडर हेनरी सेकंड. तो आपका जो आंसर होगा वो होगा सी, एनिमिटी ऑफ सेक्शन एंड नॉर्मन. इवानो में सेक्शन एंड नॉर्मन की एनिमिटी के बारे में है. हु रोड द फॉलोइंग, कार्शल रैकरिट, द एब्सेंटी और ऑर्मंड. किसने ये वर्क लिखे हैं? फैनी बर्ने, जॉन पोस्टर, थॉमस पिकॉक और मारिया एजवर्थ. तो आपका जो राइट आंसर है वो है मारिया एजवर्थ. मारिया एजवर्थ ने ये तीनों वर्क लिखे हैं, कार्शल रेक्रेंट, एब्सेंट, टी और ऑर्मंड. दिस वुमेन नॉवलिस्ट रोट स्कॉच नॉवल्स, थेडियस ऑफ वॉर्सो एंड द स्कॉटिश चीफ. हु इज शी. किसने ये लिखे हैं? जेन पॉटर ने, सुसैन फेरिया, मैरी रसेल मिटफोर्ड और मेरिया एजवर्थ ने. किसने ये लिखे हैं? तो ये वर्क्स हैं आपका जो राइट आंसर होगा जेन पॉटर है. ये दोनों वर्क जेन पॉटर ने लिखे हैं. हु रोट हेडलॉन्ग हॉल, मेड मैरियन, मेलनकोर्ट, नाइट मेयर एबे. ये फेमस वर्क है. मिस फॉर्चून ऑफ एल्फिन, क्रॉसेट, कार्शल और गैरल ग्रैंज. थॉमस पिकॉक ने, जेम्स ने, जेपीआर जेम्स ने, जॉर्ज मेरेडिथ और चार्ल्स लेवर. इनमें से कौन सा आपका आंसर है? तो आपका राइट आंसर है थॉमस पिकॉक का नाइट मेयर एबे. ये काफ़ी फेमस है. वन ऑफ द फॉलोइंग वॉज नॉट एसोसिएटेड विद द एडिनबर्ग रिव्यू. इनमें से कौन सा वो है जो एडिनबर्ग रिव्यू से एसोसिएटेड नहीं रहा? सिडनी स्मिथ, विलियम ब्लैकवुड, हेनरी बोरोमैन और फ्रांसिस जेफरी. तो एडिनबर्ग रिव्यू को आपको बताना है कि इससे जो एसोसिएटेड नहीं रहे.
तो आपका जो राइट आंसर है वो है विलियम ब्लैकवुड। नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर यू। वन ऑफ द कैरेक्टर्स ऑफ जेन ऑस्टन रिमार्क्स, अ लेडीज इमेजिनेशन इज वेरी रैपिड, इट्स जंप्स फ्रॉम एडमायरेशन टू लव, फ्रॉम लव टू मैट्रिमनी इन अ मोमेंट, हु सेड दिस एंड इन विच नॉवल, किस नॉवल में ये कहा गया था, बहुत फेमस नॉवल है। मिस्टर वुडहाउस इन एमा, डार्सी इन प्राइड एंड प्रेजुडाइस, कैथरीन इन नॉर्थेंगर एबी, या नन ऑफ द अबव। जेन ऑस्टन की ये नॉवल है, बहुत फेमस नॉवल है, तो ये जो स्टेटमेंट था वो था आपका डार्सी इन प्राइड एंड प्रेजुडाइस में, डार्सी से कहती है। हिज सोनेट वॉज रिजेक्टेड बाय मैगजीन जेम, जो मैगजीन था वो जेम, उसने उसको सोनेट, उसका सोनेट रिजेक्ट कर दिया गया था। तो उन्होंने फिर कहा था अपने फ्रेंड के लिए, आई एम बॉर्न आउट ऑफ टाइम, वेन माई सोनेट वॉज रिजेक्टेड आई एक्सक्लेम्ड हैंग द एज, आई विल राइट फॉर एंटिक्विटी, हु इज शी, हु इज ही, वो कौन था, थॉमस पिकॉक, हैजलेट या चार्ल्स लैम्ब। ऑप्शंस आपके पास तीन हैं, थॉमस पिकॉक, हैजलेट या चार्ल्स लैम्ब। तो ये आपका जो आंसर है चार्ल्स लैम्ब है। चार्ल्स लैम्ब ने ये लिखा था कि मैं गलत टाइम पर पैदा हुआ हूँ। This patriotic song is often prescribed for school anthologies in India. ये जो patriotic song है वो school anthologies of India में भी prescribe किया जाता है। Breathes there the man with soul so dead, who never to himself had said, this is my own, my native land, who is the poet, कौन वो poet है। Robert Southey हैं, Walter Scott है और Lord Byron है। कौन से वो writer हैं, आपका आंसर है वॉल्टर स्कॉट। वेयर डू वी फाइंड बेंगले, जो बेंगले है वो कैरेक्टर हमें कहाँ पर देखने को मिलता है, प्राइड एंड प्रेजुडाइस में, सेंस एंड सेंसिबिलिटी में, मेंसफील्ड पार्क में, या पर्सुएशन में, जो बेंगली ये कैरेक्टर है। तो आपका जो आंसर है, राइट आंसर है प्राइड एंड प्रेजुडाइस, फेमस नॉवल बाय जेन ऑस्टन। When was the unfinished dream poem Kubla Khan published? जो ये unfinished poem थी Kubla Khan, वो कब publish हुई थी, 1816 में, 1810 में, 1820 या 1821 में। बहुत famous poem है S.T. Coleridge की Kubla Khan, जो कि opium के नशे में उन्होंने लिखी थी, dream में लिखी थी। 1816 is the answer. Read the line, about 30 years ago Mrs. Maria Ward of Huntington, with only 7,000 pounds, had the good luck of captive Sir Thomas Bertram. This is the beginning of a novel of by Jane Austen. Which one? ये जो novel है वो कौन सी है जो इन lines के साथ शुरू होती है, Jane Austen की novel? Mansfield Park, Emma, Sense and Sensibility और Northanger Abbey. Mansfield Park was the answer. It is a truth universally acknowledged that a single man in position of a good fortune must be in want of a wife. बहुत famous quotation है ये भी Jane Austen की। तो Jane Austen की कौन सी novel है जो इसके साथ शुरू होती है? Sense and Sensibility, Northanger Abbey, Pride and Prejudice और Emma. सबसे famous work है Pride and Prejudice. So C will be the answer. PP करके आप इसे याद कर सकते हैं। Which of Scott's novel depicts the conflict between the Puritans and Covenanters? जो conflict था Puritan and Covenanters के बीच में, वो किस उसमें, किस work में बताया गया है? Royal Forces Under, Culver House, Old Morality, Castle Dangerous, Heart of Midlothian. So answer is Castle Dangerous. Next question for you. Which of
कि विच ऑफ द फॉलोइंग इंग्लिश ग्रुप्स वॉज सपोर्टिव ऑफ द फ्रेंच रेवोल्यूशन ड्यूरिंग इट्स अर्ली ईयर्स, टॉरीज, रिपब्लिकन्स, लिबरल्स, रेडिकल्स, बोथ सी एंड डी. सो योर आंसर इज ई, इट मीन्स सी एंड डी. सी एंड डी आर लिबरल्स एंड रेडिकल्स. तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ई, दोनों ने सपोर्ट किया था. विच इज स्टेटमेंट्स अबाउट इन्वेंशंस ड्यूरिंग द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशंस आर ट्रू. हैंड लेबर बिकम लेस कॉमन विद द इन्वेंशन ऑफ पावर ड्रिवन मशीनरी. वेलक्रो रिप्लेस्ड बटन्स एंड स्नैप्स. स्टीम एज अपोज टू विंड एंड वाटर बिकेम अ प्राइमरी सोर्स ऑफ पावर. द इन्वेंशन ऑफ टेक्सटाइल प्रोसेसिंग मशीन्स मार्क्ड द एंड ऑफ द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन. So your last option is both an A and C. So your answer is A and C. So आपका E will be answer. What is the name of the process of dividing land into privately owned agriculture holding? उसको क्या कहा जाता था? Partition कहा जाता था, segregation कहा जाता था, enclosure कहा जाता था, या division कहा जाएगा, या subtraction कहा जाएगा. तो जो एग्रीकल्चर को डिवाइडिंग किया जाता था वो इनक्लोज़र से किया जाता था. आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा इनक्लोज़र. विच सोशल फिलॉसफी डोमिनेंट ड्यूरिंग द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन डिक्टेटेड दैट ओनली द फ्री ऑपरेशन ऑफ इकोनॉमिक लॉज वुड इंश्योर द जनरल वेलफेयर एंड दैट द गवर्नमेंट शुड नॉट इंटरफेयर इन एनी पर्सन परस्यूट ऑफ देयर इंटरेस्ट. तो आपके आंसर्स हैं इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस, द राइट्स ऑफ मैन और लेसिस फेरी, इनक्लोजर और लेजी गवर्नमेंट. तो इनक्लोजर हमने पिछले वाले ऑप्शंस में देख लिया था, ये तो लैंड के से रिलेटेड था. तो आपका लेसिस फेरी दूसरा हो गया. सी विल बी आंसर. सो आप याद रख सकते हैं ये सारे टर्म्स रोमांटिक पीरियड से रिलेटेड. What served as the inspiration of P.B. Shelley's poems to the working class song Men of England and England in 1819? ये song लिखे थे P.B. Shelley ने. तो inspiration क्या था उसमें? The Battle of Waterloo था, the Waterloo Massacre था, या the Storming of the Bastille. The first reform bill passed in 1832 which aimed to bring the parliamentary representation to the working class. तो पेटलू मैसेकर आपका आंसर है इसमें. इसने मोटिवेट किया था पी बी शैली को ये पोइम्स लिखने के लिए, मैन ऑन इंग्लैंड. सो पेटलू मैसेकर. हु अप्लाइड द टर्म रोमांटिक टू द लिटरेरी पीरियड डेटिंग फ्रॉम 1785 टू 1830? जो रोमांटिक टर्म है वो किसने इस पीरियड के लिए 1785 से 1830 के लिए अप्लाई किया था? वर्ड्सवर्थ ने, बिकॉज ही वांटेड टू डिस्टिंग्विश हिज पोएट्री एंड द पोएट्री ऑफ हिज फ्रेंड्स फ्रॉम दैट ऑफ एंशिएंट रिजाइम स्पेशली सटायर. या इंग्लिश हिस्टोरियंस हाफ अ सेंचुरी आफ्टर द पीरियड एंडेड, सैटेनिक स्कूल ऑफ बायरन पी बी शैली और देयर फॉलोअर्स ओलिवर गोल्ड स्मिथ ने इन डिजर्ट विलेजेस. सो आपका जो आंसर है वो है इंग्लिश हिस्टोरियंस हाफ अ सेंचुरी आफ्टर द पीरियड एंडेड. ये इंग्लिश हिस्टोरियन थे जिन्होंने ये नाम दिया था. तो आंसर हो जाएगा आपका बी. विच पोइट्स कोलैबोरेटेड इन द लिरिकल बैलेट्स? लिरिकल बैलेट्स जो 1798 में आया था उसमें कौन दो पोइट थे जिन्होंने कोलैबोरेट किया था? और डिमॉन्स्ट्रेटिंग द स्पिरिट ऑफ द एज विच इन An era of revolutionary thinking depended on belief in the limitless possibilities. तो आपकी options Wollstonecraft, Mary Wollstonecraft और William Blake, Shelley, Mary Shelley and P.B. Shelley, Wordsworth और Coleridge, Lamb और Hazlitt और Dorothy Wordsworth और Shelley. तो आपका जो answer है वो है C. बहुत famous question है, everybody knows this one. Which of the following became the most popular? पॉपुलर रोमांटिक पोइटिक फॉर्म
Following on Wordsworth's claim that poetic inspiration is contained within the inner feeling of the individual poet as the spontaneous overflow of powerful feelings. तो ये किस सेंस में कहा था? The lyrical poem written in the first person, और the sonnet, doggerel rhyme, the political tract, और the ode. तो आपका जो आंसर है वो है the lyrical poem written in the first person. तो ये रोमांटिक पीरियड की क्वालिटी थी. Romantic poetry about the natural world uses description of nature from their own sake to merely describe natural phenomena to depict a metaphysical concept of nature by endowing it by traits normally associated with humans as a means to demonstrate and discuss the process of human thinking, symbolically to suggest the natural object corresponding to nature and in a spiritual world. So A, B, E is the option, B, C and D. So your option will be B, C and D, the correct. You can read all again. You can pause the video if you need some more time. How would natural supernaturalism is best characterized as romantic notion introduced by Khalil? तो supernaturalism, इसे आप याद रख सकते हैं कि ये term Khalil ने दिया था. A form of animism in which objects in the natural world are believed to be inhabited by a spirit, and a spontaneous belief in the supernatural based upon a surprise encounter with a supernatural being, a process by which things that are familiar and thought to be ordinary are made to appear miraculous and new to our eyes, and the experience of hallucinating contact with the supernatural world then when taking opium. And the last one, you can see the oxymoron that nobody understood and that cannot be explained in the context of discussion of romantic literature. So your right answer will be C. This one you can take notes for Khalil to coined this term. The next question for you. Which setting could you not imagine a work of romantic literature employing? A field of daffodils, the Orient, a graveyard, medieval castle. All of the above would be appropriate setting for romantic literature. Now we know that all are okay for romantic literature. ये सारी चीज़ें हम romantic literature में हमें देखने को मिलती हैं, सारे appropriate हैं. So answer will be E. Which poet asserted in practice and theory the value of representing rustic life and language as well as social outcast and delinquents, not only in pastoral poetry, common form before this poet's time, but also as the major subject and medium for poetry in general? William Blake, Alfred Lord Tennyson, Samuel Johnson, or William Wordsworth? Or the last option for you, Mary Wollstonecraft. So your right answer is William Wordsworth. What is the term we now use for what is romantics called mesmerism? जो romantics mesmerism word use करते थे, one for the occult practices that allowed people to explore altered state of consciousness, वो कौन सी थी? Smoking opium, hypnotism, psychoanalysis, dream interpretation or satanism? तो आपका जो answer है वो है hypnotism. Romantics यूज़ करते थे मैस्मरिज्म के लिए.